वालेकुम सोनियो, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से हम भी ठीक है। थोड़ा सा आज मन उदास है क्योंकि हमें हॉस्पिटल आना पड़ा इमरजेंसी में, तो इसलिए मन में थोड़ा सा टेंशन चल रही है कि रिपोर्ट क्या आएगा, कैसे क्या होगा। इसलिए मैं थोड़ा सा अपसेट हूँ। आज के ब्लॉग में देखा आप सब ने क्या किया था दिन भर। यहाँ पे हम डॉक्टर के पास बैठ गए थे दिखाने के लिए। और ये जो हॉस्पिटल है अच्छा है। ये नया क्या है, पहले वाला जो था ओल्ड वाला हॉस्पिटल उतना फैसिलिटी नहीं थी। अब अच्छा हुआ है, सब फैसिलिटी है अवेलेबल। उसके बाद हमने शाम को चाय पी, थोड़ा सा फ्रूट्स वगैरह मिठाई खाई। यही था हमारा मिनी ब्लॉग आज के लिए। प्लीज़ लाइक माय चैनल, सब्सक्राइब एंड